कानों में मक्खी की तरह आवाज आना, लौंग का चटकना, जाप करते समय हाथ का हिलना, ये शक्ति है आपके पास। जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों। आप सभी का हार्दिक स्वागत है महाकाली भगत ज्ञान यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, जो व्यक्ति पूजा पाठ मंत्र जाप करते हैं उनके साथ कई बार ऐसा होता है, जब वो साधना या पूजा पाठ करते हैं तो बैठे बैठे उनके कानों में भन भन सी आवाज़ गूंजने लगती है। जैसे कभी हमारे कान के पास मक्खी आकर भिन भिन करती है, वैसे ही हमें महसूस होता है जैसे हमारे कानों के पास कोई मक्खी घूम रही है, भिन भिन कर रही है। तो आखिर साधना पूजा के समय ये आपको किस चीज़ का संकेत दिखता है, वो आज इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। जितने भी भक्त ये वीडियो देख रहे हैं उन सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप लोग महाकाली भगत ज्ञान यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, और जो बेल आइकन है इसको ऑल पर सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, कॉमेंट करके जय माँ काली हर हर महादेव ज़रूर लिख देना, और जितना आपसे हो सके तो काली माँ के अनेक भक्तों तक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। जो काली माँ की पूजा करते हैं, जो भोले बाबा की पूजा करते हैं, जो भक्ति पूजा पाठ करते हैं, उन्हीं लोगों तक इस वीडियो को भेजना। और जिनके साथ ये सारे संकेत स्वयं होते हैं, कानों में भन भन आवाज़ें आती हैं, लौंग का भोग लगाते हैं, लौंग चटकती है, जाप करते हैं तो शरीर भी हिलता है और हाथ सबसे पहले हिलते हैं। तो आखिर ये आपको किस बात के संकेत दिखते हैं, आज इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। ध्यान से सुनिएगा और बारीकी से समझिएगा और वीडियो को देखिएगा लास्ट तक, तभी आप एक एक संकेतों को अपने समझ पाएंगे। सबसे पहले बात करेंगे, कई लोगों के साथ होता है, जैसे हम कोई भी साधना पूजा करने बैठ रहे हैं, माँ काली की, भगवान शिव की या गुरु की बताई हुई सेवा कर रहे हैं, तो कई बार कान ना हमारे सुन पड़ जाते हैं और ऐसा लगता है जैसे कानों के पास मक्खी घूम रही है और वहाँ पर भिन भिन आवाज़ें आ रही है। फिर हम आंखें खोल कर भी देखते दोनों तरफ, लेफ्ट साइड और राइट साइड, तो देखते कुछ भी नहीं होता। फिर आंखें बंद कर लेते, फिर थोड़ी देर बाद फिर भिन भिन सी मक्खी की तरह आवाज़ आने लग जाती है। तो आखिर ये आपको किस बात का संकेत दिख रहा है, आपके अंदर शक्ति ने प्रवेश कर लिया है। अब वो कौन सी शक्ति है जिसने आपके अंदर प्रवेश किया है, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। पहले हम संकेतों को जान लेते हैं, और जिन लोगों के साथ ये संकेत होते हैं वो इस वीडियो में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएंगे। नंबर 2, जो लोग देवी देवताओं को लौंग का भोग लगाते हैं, कोई स्त्री पुरुष जब अग्यारी पर, कपूर पर देवी माँ को या भगवान शिव को लौंग का भोग लगाते हैं, तो लौंग का भोग जैसे वो अग्यारी पर चढ़ाते हैं ना, तो कई लोगों की लौंग जो है चटक कर उनके पास आके गिरती है। कभी कभी ऐसे होता है लौंग में से पटपटे आवाज़ आने लग जाती हैं। तो लौंग का चटकना ये आपको किस बात का संकेत देता है, ये आपको इस बात का संकेत देता है कि जिस देवी देवता की आप पूजा कर रहे हो वो आपकी पूजा मंजूर कर रहा है, आपकी पूजा पाठ आपके देवी देवता तक पहुंच रही है, और वो आपकी पूजा से बहुत ज़्यादा प्रसन्न भी है आपसे। इसीलिए लौंग पूजा के समय चटकती है, और हर किसी के साथ नहीं होता ये। कई लोग लौंग का भोग लगा रहे, बतासे का भोग लगा रहे, तो हर किसी के साथ नहीं होगा। जिससे देवी देवता प्रसन्न रहेंगे, जब वो अग्यारी पर लौंग का भोग देगा, उसी की लौंग चटक के उसके पास आकर गिरती है। अगर ऐसा आपके साथ होता है तो आप जिस भी देवी देवता की पूजा कर रहे हो या उनके मंत्रों का जाप करते हो, तो वो शक्ति आपके साथ है, वो आपकी पूजा को स्वीकार कर रही है। आपको ये नहीं सोचना कि मैं जो भी पूजा पाठ कर रहा हूँ, जाप कर रहा हूँ, वो कहीं और तो नहीं जा रहा या कोई चुरा तो नहीं रहा। कोई नहीं चुरा रहा, आपकी पूजा पाठ सीधा देवी देवता तक पहुँच रही, लौंग हमारी जबी चटकती है। नंबर 3, जाप करते समय हाथ का हिलना। कई लोग कहते हैं कि मैं जब भी माँ काली के मंत्र का जाप करता हूँ, शिव भगवान के बीज मंत्र का जाप करता हूँ, तो जाप करते करते कई बार मेरा हाथ हिलता है ज़ोर ज़ोर से। जब हाथ हिलता है ना, तो उसके बाद थोड़ी देर बाद शरीर भी हिलने लग जाता है, पैर मेरे दोनों सुन पड़ जाते हैं। तो ये मुझे किस बात का संकेत मिल रहा है, देखिए, हर व्यक्ति जाप करता है अपने देवी देवताओं के मंत्र का, और हर किसी का हाथ नहीं हिलता, हर किसी का शरीर नहीं हिलता।
जिसके अंदर शक्ति का प्रवेश हो जाता है पूरी तरीके से, उसी के साथ ये संकेत होते हैं। अब मैं बताऊं वो शक्ति कौन है जो आपके साथ बैठी है। वो शक्ति है जिसको आप पूज रहे हो, जिसको आप मानते हो, जिसकी आप मंत्रों का जाप करते हो। अब आप कमेंट में बताओ आप किसकी पूजा करते हो। माँ काली की करते हो, भगवान शिव की करते हो, दुर्गा माता की करते हो, बजरंगबली की करते हो। जिसकी भक्ति पूजा आप करते हो ना, उसके नाम के जयकारे लगा दो इस वीडियो में। जितने ज़्यादा जयकारे लगाओगे उतना ही आपको भी सुकून मिलेगा और उतना ही देवी देवता तक आपकी अरदास भी पहुँचेगी। तो जितने भी भक्त ये चीज़ें देख रहे हैं उनको पता लग गया होगा ये चीज़ें कब हमारे साथ होती है, जब शक्ति हमारे साथ बैठी होती है, जब शक्ति हमारे अंदर प्रवेश कर लेती है। तो अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सभी भक्तों को जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली बाबा भोलेनाथ आपकी मनोकामना पूरी करे। खुश रहें आप और आपका